Hello everyone. Now today, like I said, we will be discussing the control statements. The first control statement that we are going to study is the if statement. Now the if statement is purely based upon the condition that we are going to specify. Okay. For example, if I want to know whether the condition is true or false, what am I going to suppose to do? So like I say int a, तो यहाँ पर मैंने क्या declare किया है, मैंने यहाँ पर int a लिखा, okay, right? Now what I'm going to do is I say if, okay? Now if let's say c in a, then display value of a is a, else c out else part. So let us start with what you think will be the output of this program. So I invite everyone. So I invite everyone to answer what would be the expected output here. Value of a is entered value else part. So some answers are coming. I hope everybody can see those answers. Value of a is the entered value. Second is the first statement will execute. Okay. Else part will be executed, the value of a. Let us run this. Now it is obviously asking me to enter the value of a. Now let's say I enter the value 0. Okay, so we are just waiting. I think it sometimes takes a little longer time. Let us make a little change in the program so that we know what is happening. Enter the value of a. Let us run the program once again. It is asking us to enter the value of a. The value of a is 0. So it is displaying us what is the value of a. Okay, so what is this statement all about? This is a correct statement. It is being executed, and whatever is the value, that value is being printed. Okay, now let's say if I say a is equal to 0 and if a, what will happen now? So I invite the students to judge what will be the answer now. Zero means false. It is going to execute the else part. Enter the value of a. Oh, that is actually displayed in here. Hum isko yahan se remove kar sakte hain. इसको हम लोग यहां से रिमूव कर सकते हैं. इसको दोबारा रन करते हैं. एल्स पार्ट, एल्स पार्ट क्यों रन हुआ? बिकॉज द वैल्यू ऑफ ए इज इक्वल टू जीरो एंड एनीथिंग एज जीरो इज फॉल्स. इफ आई गिव इट अ पॉजिटिव वैल्यू विच इज अ नॉन जीरो,
And let me try and run this. It is saying that the value of a is 7. Now, why did the if part run here? The if part executed because it is a non-zero value, and anything which is non-zero is true. Okay, I hope this thing is getting to you. और हम लोग इसमें discuss क्या कर रहे हैं आज के lecture में, सिर्फ यही समझने की कोशिश कर रहे हैं कि how do the if part or the conditional part is getting you can say executed. Condition part का resolution क्या हो रहा है? Any value from a part will be displayed, right? It is right. So let us try something different. Let us try something different. Even more, you can say useful. If I say a is equals to 1 and if plus plus a, what will happen now? So I again invite everyone. Let us just think of it. If plus plus a, what should happen now? 6. The value of a has been changed from 7 to 1. Akshay, I have changed the value of a to 1. The value of a is 1. Two, right? If I say minus minus a, then what will happen? Minus minus a, what will be the output now? 0. Else part. If I run this, the answer is else part. 0 will not be displayed because 0 means it is false, and false basically means that the else part will execute and not 0. 0 is a false value, so obviously the else part will be executed, right? Absolutely correct. Ab kuch aur cheez try karte hain. थोड़ा सा ध्यान देना है. अब मैं वन लेवल अ लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड करता जा रहा हूं, तो देखते हैं कि आप लोग इन चीजों को कैसे लेते हैं. ओके इस स्टेटमेंट को ध्यान से समझते हैं. हमने क्या लिखा है? ए इज इक्वल टू 1 एंड बी इज इक्वल टू 1. इफ प्लस प्लस ए और माइनस माइनस बी, देन द वैल्यू ऑफ ए एंड बी इज, ए की वैल्यू कितनी है और बी की वैल्यू कितनी है, ठीक है. अदरवाइज इट इज द एल्स पार्ट. तो बता सकते हैं कि व्हाट विल बी द आउटपुट नाउ? 2 एंड 0. 2, मैं बी की वैल्यू को भी प्रिंट कर रहा हूं. देयर विल बी टू आउटपुट्स, 2 एंड 0. 2 एंड 0, अभी भी आउटपुट 2 एंड 0. अगर इसकी वैल्यू 2 एंड 1 आ जाए तो क्या है? इट्स एग्जीक्यूट द इफ पार्ट, 2 एल्स पार्ट. क्या इसकी वैल्यू 2 एंड 0 ही आएगी? आर यू श्योर? 2 एंड 1, द आंसर इज 2 एंड 1. नाउ आई कैन आई अनम्यूट यू ऑल? कैन एनीबडी टेल मी व्हाई द आंसर इज 2 एंड 1? लाइक आई सेड कि इसका आंसर 2 और 1 आएगा, तो ऐसा आंसर क्यों आया? Yes, anyone? Why the answer is 2 or 2 and 1, not 2 and 0? Unmute कर दें आप लोगों को. अगर आप में से कोई unmute करके answer देना चाहता है तो वो भी कर सकता है. मैंने आपको unmute कर दिया है. और अगर आप yes जी sir, because sir, और operator use कर रहे हैं और उसमें जब wait. First of all, Shaurya Gupta, you can answer. सर बिकॉज और स्टेटमेंट जो है वो अगर वैल्यू 2 हो जाए तो वहां पे वो स्टॉप हो जाता है, आगे नहीं रीड करता. ओके नेक्स्ट अदर गाय शिवम. यस सर, मैं भी यही बोल रहा था.
ओके राइट राइट ठीक है। तो अभी मैं आपको एक रूल जो है वो समझा देता हूँ। रूल क्या कहता है, तो बोथ ऑफ देम वर करेक्ट, देयर आंसर वाज प्रीटी मच सेम। तो उसको समझना ये है कि जब मैं और कंडीशन लगाता हूँ तो एक कंडीशन लेफ्ट साइड पर है और एक कंडीशन उसके राइट साइड पर है। और का मतलब क्या है, अगर एक भी कंडीशन ट्रू है, इफ इवन अ सिंगल कंडीशन इज ट्रू देन द आउटपुट इज ट्रू। जब मैंने लिखा यहाँ पर प्लस प्लस ए, तो दैट मीन्स दिस कंडीशन इज ट्रू। तो इसका यहाँ पर ट्रू लिखना था, मैंने कंटिन्यू लिख दिया ट्रू। ट्रू का मतलब क्या है, द आउटकम इज ट्रू, ठीक है। तो राइट वाला इररेलेवेंट हो जाता है। तो कंपाइलर अपनी स्पीड को बढ़ाने के लिए राइट वाली कंडीशन को चेक भी नहीं करता है, क्योंकि उसको उसका आंसर पहले ही मिल गया है दैट दिस कंडीशन इज ट्रू। सो आई होप दिस थिंग इज ऑल्सो वेरी क्लियर टू यू। तो लेट अस गो फर्दर। थोड़ा सा अब हमने यहाँ पर ध्यान देना है, एक नया कंडीशन लगाते हैं यहाँ पर। व्हाट इफ द कमांड्स आर रिवर्स, देन बोथ विल बी एग्जीक्यूटेड, बिकॉज माइनस माइनस बी विल गिव अस जीरो। जीरो मींस कि ये तो ट्रू नहीं है, तो मुझे और का मतलब क्या है कि दूसरी, अब दूसरी कंडीशन को चेक करने पड़ेगा। अगर ये प्लस प्लस ए और माइनस माइनस बी की जगह माइनस माइनस बी और प्लस प्लस ए होता, तो ये दोनों कंडीशंस को चेक करता, ठीक है। तो अब हम कुछ और चेक करके देखते हैं। लेट अस सपोज इफ आई हैव ए इज इक्वल टू जीरो, द वैल्यू ऑफ ए इज, द वैल्यू ऑफ ए इज ए इफ ए, व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ दिस। सो आई अगेन इनवाइट द स्टूडेंट्स टू जस्ट गो थ्रू द कोड वेरी केयरफुली एंड व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ दिस प्रोग्राम। सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होगा, देयर विल बी एन एरर, नथिंग विल बी शोन, नो आउटपुट। कोई कह रहा है जीरो आउटपुट आएगी, देयर विल बी नो आउटपुट, ब्लैंक स्क्रीन, नथिंग, नो आउटपुट, वैल्यू ऑफ ए इज जीरो, नो आउटपुट। सो दोज हु आर सेइंग दैट इट विल बी जीरो, वो जीरो आउटपुट कैसे आ सकती है। Anyone, आप अनम्यूट भी कर सकते हैं। Why will the output be zero? सर क्योंकि ए की वैल्यू एग्जिस्ट करती है तो वो टू क्वालिफाई कर जाएगा और फिर वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। ओके एनी वन एल्स, वाई द वैल्यू ऑफ ए विल बी प्रिंटेड एज जीरो। यस सर, इफ के बाद हम सेमी कॉलन लगा दिए तो इफ की स्टेटमेंट वहीं पे एग्जीक्यूशन उसका खत्म हो जाएगा, तो सिंपली सी आउट प्रिंट हो जाएगा, ए की वैल्यू जो भी होगी वो प्रिंट हो जाएगी बिना कंडीशन चेक किए। अच्छा ओके, एनीवन एल्स, एनीवन एल्स, कोई और इसका आंसर देना चाहेगा। ओके लेट मी आंसर दिस वन, लेट मी ट्राई एंड आंसर दिस वन, आई होप इट विल सेटिस्फाई यू ऑल। सो हमारे पास एक कंट्रोल स्टेटमेंट्स जो होती हैं, नॉर्मली वी डू नॉट यूज द सेमी कॉलन बिहाइंड द कंट्रोल स्टेटमेंट। इससे हमें पता चलता है कि दिस इज अ कंट्रोल स्टेटमेंट, और कंट्रोल स्टेटमेंट फॉलोड बाय क्या होती है, कंट्रोल स्टेटमेंट इज फॉलोड बाय अ ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट। Every control statement is followed by a block of control statements, right? लेकिन जब हम हमारी control statement के बाद एक semicolon use करते हैं तो it means it is a control statement without any block. I repeat that semicolon का मतलब ये है that it is a control
स्टेटमेंट विदाउट ब्लॉक, यानी इसका कोई ब्लॉक ही नहीं है. दैट मीन्स द स्टेटमेंट दैट यू सी हेयर, द स्टेटमेंट दैट यू सी हेयर इज नॉट पार्ट ऑफ द इफ स्टेटमेंट. वाई इट इज नॉट पार्ट ऑफ द इफ स्टेटमेंट? सिंपली बिकॉज इट कंटेन्स अ सेमीकोलन एट द एंड. सो दैट मीन्स द सी आउट स्टेटमेंट दैट यू सी हेयर, ये जो आप स्टेटमेंट देख रहे हैं, इट इज नॉट पार्ट ऑफ द इफ स्टेटमेंट. तो इफ ए इज इक्वल्स टू जीरो मीन्स फॉल्स, बट दिस स्टेटमेंट इज नॉट पार्ट ऑफ द इफ स्टेटमेंट, तो इसका मतलब ये चलेगा ही चलेगा एंड द आंसर विल बी जीरो. तो वट विल बी द आंसर? Eventually, the answer will be zero. Try and run this one. So, the value of A is zero. If statement ने false return किया, agreed. लेकिन false return करने के बाद भी if statement चली, वो इसलिए चली क्योंकि ये जो next statement थी, it was not the part of A. Not the part of if statement. चले, ठीक है, आपको एक और चीज करा के दिखाते हैं. Yes, now what will be the output of this one? What will be the output of this one? Else part. Else part. Else part. अच्छा चलिए, मैं आप इसको अरे एक बंदे ने एरर बोल दिया है. शिवम, why there will be an error? Else is without if part. क्या कह रहे हैं? बिना if का else को हमने कमांड कर दिया सर. Okay. Any ठीक है, और कोई भी इसका आंसर देना चाहेगा? अनम्यूट करके आप अपना आंसर दे सकते हैं. व्हाई देयर विल बी एन एरर? आवाज क्लियर नहीं आ रही है. चिरंजीव सर, मल्टीपल डिक्लेरेशन कर रखी है सर. नहीं, मल्टीपल डिक्लेरेशन नहीं है. कोई और बंदा बता सकता है एरर क्यों आएगा? सर, इफ के लिए यहाँ पे इफ के बाद जो एल्स है वो इफ का ब्लॉक खत्म हो गया, तो एल्स के लिए कोई इफ स्टेटमेंट नहीं है, तो कोई चेकिंग कंडीशन नहीं है कि एल्स किसके लिए कॉल होगा. इसको हम लोग बोलते हैं मिसप्लेस्ड एल्स, क्योंकि जो एल्स पार्ट है वो इमीडिएटली आफ्टर द इफ स्टेटमेंट या इफ ब्लॉक आना चाहिए था, लेकिन मैंने क्या किया कि इफ के बाद में एक नॉर्मल स्टेटमेंट डालने के बाद एल्स पार्ट को रखा, यानी ये जो स्टेटमेंट है वो इफ एल्स के बीच में आ गई, विच इज नॉट अलाउड. Which is not allowed. This is a misplaced else. अगर मैं इसको यहां पर रन करने की कोशिश करता हूं तो कई बार ये पजल सा हो जाता है. Let me try it again. Basically, there is an error. The error is that it is a misplaced else. Technically, it is called a misplaced else. अब जितने भी लोगों ने else part बोला है, रीजन क्या होता है कि आप लोगों को एक मैं इन्वॉल्व कर रहा हूँ विद इन अ कॉम्पिटिशन दैट हैज नो कॉम्पिटिशन. जब आप एक एग्जाम देते हैं या आप एक इंटरव्यू में बैठते हैं या आप एक कंपनी का रिटन टेस्ट कर रहे होते हैं, आपको आधे घंटे का टाइम मिला है, आपको 25 क्वेश्चन करने हैं, लेकिन फिर भी आपके अंदर एक इच्छा होती है कि आप दूसरे से पहले आंसर दें, या आपके अंदर इच्छा होती है कि मैं पहले खत्म करूँ, बट
दूसरे से पहले आंसर देना या टाइम से पहले खत्म करना, इसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो इसलिए इट इज ऑलवेज एडवाइजेबल दैट यू टेक योर टाइम वाइल आंसरिंग दीज क्वेश्चन, एंड हाफ ऑफ द थिंग्स गो रॉन्ग बिकॉज आप थोड़ा सा जल्दी करते हैं। तो मेरी ये आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इसको इतना जल्दी हमने नहीं करना है, ठीक है। तो हम कंडीशन कैसे देते हैं, कंडीशन कैसे रिजॉल्व होता है, ये अब हमें ब्रॉडली जो है वो समझ में आ रहा है, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं कि इफ का पार्ट हमारा जो है वो कॉन्सेप्ट जो है वो खत्म हो गया है। अब हम एक लूप करते हैं जिसे हम लोग फॉर बोलते हैं, ठीक है। आई होप एवरीबडी नोज व्हाट इज अ फॉर स्टेटमेंट, आप लोगों ने फर्स्ट सेमेस्टर भी पास कर लिया है। तो अब हम देखते हैं फॉर क्या कहता है। For b equals to a, b less than equals to 5 and b is equals to b plus 0.5, see out value of b is b. Okay, new line. What will be the output of this one? Yes, I hope you all are there. Okay, so we have one answer. Shaurya Gupta is, someone is saying it is an error. Abhishek is saying something else. okay. No value for b is given. Yes, it is given. B is equals to a. We are starting from a. The very first line is b is equals to a. I'll still wait for a few more answers before I actually go ahead. Okay, Shaurya, why will be the answer infinite loop? Shaurya Gupta. सर बिकॉज इंट है तो फिर उसमें डेसिमल्स नहीं होते, वो नीचे चले जाएगा वापस, जीरो से स्टार्ट होगा, 0.5 पे जाएगा फिर, लेकिन वो जीरो पे चले जाएगा वापस। ओके श्योर है, वन थिंग इज वेरी क्लियर कि हमें आंसर पता होना एक बात है, लेकिन किसी और को उस आंसर को समझाना इज इम्पोर्टेंट। तो अब हम समझते हैं कि इसका आंसर इनफाइनाइट लूप क्यों है। सबसे पहले मैं कह रहा हूँ बी इज इक्वल टू ए, जब b इज इक्वल टू ए होगा तो इनिशियल वैल्यू ऑफ b विल बी जीरो, राइट। b इज लेस देन इक्वल टू 5 व्हिच इज ट्रू, दैट मींस डिस्प्ले द वैल्यू ऑफ b, यानी b इज इक्वल टू 0। नेक्स्ट स्टेटमेंट इज b इज इक्वल टू b प्लस 0.5, तो दैट विल बी 0 प्लस 0.5 इज इक्वल टू 0.5, लेकिन जो आपका इंटीजर होता है वो डेसिमल वैल्यू को सेव ही नहीं कर सकता है, विच मीन्स 0.5 इन इंटीजर इज इक्वल टू 0, यानी वापस b की वैल्यू 0 हो जाएगी। और यहाँ पर गड़बड़ क्या हुई, बिकॉज आई एम इंक्रीमेंटिंग द वैल्यू बाय 0.5, तो दिस इज एन इनफाइनाइट लूप, ये लूप कभी भी खत्म होने वाली नहीं है। और अगर मैं यहाँ पर b इज इक्वल्स टू, एक और चीज समझने की कोशिश करते हैं, अगर मैं यहां पर b इज इक्वल टू b प्लस 1.5 कर दूंगा तो क्या आंसर आएगा। यस प्लीज टाइप योर आंसर्स। b इज इक्वल टू a, b लेस देन इक्वल टू 5, b इज इक्वल टू b प्लस 1.5, व्हाट विल बी द आंसर्स नाउ।
So the answer will be 0, 1, 2, 3, 4 and 5 is the right answer. Because जब हम 0 के बाद 1 plus 5.1.5 करेंगे तो answer will be 1. ये कहां तक जाएगा? 5 तक. और terminate कहां होगा? जब ये 6 हो जाएगा. तो the answer will be 0 to 5. 0 to 5. So unfortunately I have another meeting to attend right now and it's a very busy day. I tried my best to take some time out. तो जो भी टाइम मिला आई ट्राई टू गिव माई लेक्चर. तो किसी और दिन हम लोग एक एक्स्ट्रा आवर जो है इसके लिए स्पेंड कर लेंगे. तो मैं उसके लिए आपको थोड़ी देर पहले ही मैसेज कर दूंगा. सो इट वॉज नाइस विद दिस इंटरेक्शन. सो वी विल कंटिन्यू विद दिस इंटरेक्शन इन द नेक्स्ट फ्यू लेक्चर एंड ऑल शुड पार्टिसिपेट. थैंक यू.